ناظرین المنصور ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام آج معروف ناقد اور فکشن رائٹر پروفیسر مناظر عاشق ہرگانوی کے ناول شبنمی لمس کے بعد کا اجرا ٹرسٹ کے دفتر میں عمل میں آیا. اس پروگرام میں پروفیسر مناظر عاشق ہرگانوی کے علاوہ پروفیسر عبد المنان طرزی، ڈاکٹر منصور خوشتر، جناب حیدر واسی، پروفیسر انیس صدری، جناب محمود کریمی، جناب اظہر نیر، جناب انور آفاقی، جناب شفیع الرحمن رائے اور جناب احسان عالم نے شرکت کی. شرکا نے شبنمی لمس کے بعد کی اشاعت پر پروفیسر مناظر عاشق ہرگانوی کو مبارکباد پیش کی. پروفیسر عبد المنان طرزی نے کہا کہ پروفیسر مناظر عاشق ہرگانوی ایک منجھے ہوئے فنکار ہیں، ان کے یہاں حقیقت بھی ہے اور رومان بھی. ڈاکٹر منصور خوشتر، حیدر بارسی اور تمام دیگر شرکا نے بھی شبنمی لمس کے بعد پر اپنے تاثرات کا اظہار کیا. پیش خدمت ہے شرکا شبنمی لمس ہے از یقین تا گما شبنمی لمس ہے از یقین تا گما شبنمی لمس ہے شبنمی لمس ہے رنگ و بوئے چمن شبنمی لمس ہے رنگ و بوئے چمن موج باد خزاں شبنمی لمس کیا بات ہے شبنمی لمس ہے رنگ و بوئے چمن موج باد خزاں شبنمی لمس ہے تشنہ شوق ہے اور جمال بدن. ایک بات افسروں میں نے جو نامی پڑھا ہے اس اتنا ہی میں ایک بات افسروں کے لیے نامی بدن کی جمالیات پر کسی کے لیے لکھا گیا ہے تشنہ شوق ہے اور جمال بدن. دوسرا مصرا میرے اس چھوٹے سے مصرے کو بہت اونچائی پر لے گیا ہے ملاحظہ کیجیے گا. تشنہ شوق ہے اور جمال بدن شرح گستاخیاں شرح گستاخیاں شبنمی لمس ہے جس میں شرم و حیا بھی نہ حائل ہو کچھ جس میں شرم و حیا بھی نہ حائل ہو کچھ ایسی کچھ ٹوکیاں شبنمی لمس ہے. بہت اچھا. جس میں شرم و حیا بھی نہ حائل ہو کچھ ایسی کچھ ٹوکیاں شبنمی لمس ہے پیش قدمی جو کاشف نے دکھلائی کچھ پیش قدمی پیش قدمی جو کاشف نے دکھلائی کچھ سوئے خوش فیلیاں شبنمی لمس ہے. درس دینے کی کوشش کی ہے. درس یہ ہے کہ اس طرح کے لچھے دار گفتگو میں ہمارے سماج کی بہت سی لکیاں الجھی ہوئی ہیں. اسے اپنی غلطی کا احساس اس وقت ہوتا ہے جب وہ فن دوزی کے لیے نہیں بلکہ اپنی ذہنیت اور فکر کو بدلنے کی غرض سے. شبنمی لمس کے بعد آفٹر دیوئی پلٹیکنی کی پروفیسر ڈاکٹر مناظر عاشق ہرگانوی از گرینڈسٹ مین آف پروفیکیشن in the realm of Urdu language and literature. India has ever known. He has surpassed all admirable epithets. His fame and remarkable contribution towards literarism has brought prestigiousness for him, and Government of India issued postage stamp of ₹5 carrying his photo. جناب علاء الدین حیدر وارسی صاحب سے گزارش ہے کہ اپنا نظریہ یا اپنا تبصرہ. پروفیسر مناظر عاشق ہرگانوی صاحب کا ناول شبنمی لمس کے بعد واقعی بہت پیارا اور بہت ہی
मानवीयत दिए हुए मौजूद है और पूरी किताब में इस किताब का जो नाम इन्होंने रखा सदम शबनमी लम्स के बाद उसको जस्टिफाई भी किया है। इनके इनका जो वस्फ है जुबान का शान वो अपने उरूज पर है। रूमान परवर मनाजिर की अक्कासी इन्हीं का हिस्सा है। अब इजहार ख्याल के लिए प्रोफेसर अनीस सदरी साहब से गुजारिश कर रहा हूं कि वो अपनी बात रखें। चल रहा है इस हवाले से मैं बहुत गुफ्तगू नहीं कर सकूंगा, लेकिन नोबेल नगार की जिंदगी के सिलसिले में मेरा अच्छा खासा उनके साथ साथ रहा है और हम लोग पटना में अकबाल हॉस्टल में साथ रहा करते थे और उस जमाने से बहसियत तख्लीक कार इन्हें मैं देख रहा हूँ और पढ़ भी रहा हूँ। लिखने का जो अमल है वो अगर वाकई लिखने वाला आदमी है तो वो खल्लाक कहलाता है और वो बिल्कुल अंदर से जिस किसी चीज से वो मुतासिर होता है उसका बेलाग इजहार करता है और अवाम के सामने में जब वो चीज आती है तो वो एक जीती जागती तस्वीर बन जाती है। अब साहिब किताब 225 से ज्यादा नावल और मुख्तलिफ असनाब में अपना कमालात दिखाने वाले मनाजिर आशिक हरगानवी साहब से गुजारिश करता हूं कि आप अपनी बात अपनी गुफ्तगु से हम सबको महसूस करें। अभी आप हजरात ने नावल शबनमी लफ्ज के बाद पर गुफ्तगु की और मैं महसूस होता रहा और मुझे अंदाजा हुआ कि नावल पढ़ने के बाद इस पर इस नावल में कई डायमेंशन हैं, कई पहलू हैं, कई वाकयात हैं और बहुत जगह हकीकत बयानी है जिसका इल्म बहुतों को नहीं है, खासकर बदन की जमालियात से मुताल्लिक, जैसे पिस्तान की कितनी किस्में होती हैं, हिप की कितनी किस्में होती हैं, इन सब से किस तरह लज्जत अंदोज हो सकते हैं, इन सबको मैंने इसमें डिफाइन करने की कोशिश की है और शायद पहली बार की होगी, किसी दूसरे ने नहीं की हो, बशर्ते कि आप पूरा नावल पढ़ें। कहानी चलती है, शुरू से आखिर तक कहानी इसमें है, काशिफ और फरहत की कहानी है, दोनों मिलते हैं, दोनों में मोहब्बत हो जाती है, वो काशिफ अरब में रहता है, वो हिंदुस्तान में रहती है और फिर यहां स्कूल में टीचर है, काशिफ ऑफर करता है शादी का, ये तैयार हो जाती है और घर वालों की नाराजगी के बावजूद दोनों की शादी हो जाती है, लेकिन शादी के तीसरे दिन पता चलता है कि काशिफ ने पहली शादी कर रखी है और उसको दो बच्चे भी हैं। अब कहानी यहां से टर्न लेती है, मोड़ लेती है और जिंदगी के उतार चढ़ाव को जूझती है, देखती है, परेशानियां आती हैं, बीवी बच्चों वाला है और उसकी तवज्जो फरहत की तरफ माशी मामले में कम होती है, नहीं होती है बल्कि नहीं होती है, जिसका एहसास फरहत को है। वो चाहती है कि एक शौहर का जो हक होता है बीवी के लिए वो मिले और वो जिंदगी भर जहां तक उनकी जिंदगी आगे खींचती है नहीं मिल पाती। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि काशिफ कहता है कि हम फला तारीख को फला महीने में इंडिया आ रहे हैं, लेकिन इस बार तुमको हम वक्त कम दे सकेंगे इसलिए कि पहली बीवी के बाद मुझे रहना है, बच्चों के उनका ख्याल करना है और जैसा कि बीवी ने कहा कि तलाक दो, मैंने तुमको तलाक नहीं दिया, तलखी हमारे बीच में आ गए हैं और इस बार हम तुम्हें कम वक्त दे सकेंगे या शायद वक्त ना दे सके इसलिए कि हम हिंदुस्तान में जहां भी जाएंगे बीवी मेरे साथ होगी। फरहत को इसका एहसास होता है, नफ्सियात शिद्दत से एहसास होता है और नौबत यहां तक पहुंचती है कि तलाक लेने के लिए उस
घुसते पकाते लुटे थे। इस बीच काशिफ ने यह जाहिर किया है कि पहली बीवी से वो मोहब्बत उसे नहीं मिली जो फरहत से मिली है या और आगे मिल सकती है, लेकिन दोनों की जिंदगी में तश्तगी आ जाती है, मालूमी आ जाती है, दोनों अलग हो जाते हैं। कहानी यही खत्म होती है। लेकिन इसमें दो मसलक की भी बातें हैं, काशिफ शिया है और फरहत सुन्नी है। दोनों की शादी कैसे हुई उसकी तफसील है। दो मसलक में जो किरदार साथी होनी चाहिए वो काशिफ अपनी बीवी पर लादने की कोशिश करता है, हाँ, जिसको ये कबूल नहीं करती है, तो एक वजह वो भी है। और भी कई वजह हैं, हाँ, इस्लाम मजहब की बातें भी हैं, तलाक की बात भी है, निकाह की बात भी है, वो नाजायज ताल्लुकात की बात भी है, और बगैर निकाह के किसी के साथ आप अगर रिश्ता रखते हैं तो उससे क्या नुकसान है उसकी तफसील भी है, हाँ, बात दूसरी बातें भी हैं, बशर्ते के आप पूरा नाविल पढ़ें। और इस नाविल की दो और बड़ी खसूसियत है कि दोनों खत नहीं लिखते हैं, पूरे नाविल में सिर्फ काशिफ खत लिखता है, हाँ? और फिर वो जो बदन की जमालियात वो बयान करता है उसकी तौजीह भी बयान करता है कि हम क्यों तुमको बता रहे हैं। आज के हालात जो हो रहे हैं, लव जिहाद, गोकशी का मसला, हाँ, या और दूसरे मसाइल, इस पर भी रोशनी डाली गई है। और यह भी बताया गया है कि तुम स्कूल में टीचर हो, आजकल हिंदुस्तान में मर्द मर्द की शादी, औरत औरत की शादी की मुहिम चली हुई है और गवर्नमेंट भी इस पर संजीदा हो रही है, हाँ? हो सकता है कि कल निसाब में हम जिंसी का चैप्टर शामिल हो जाए या जिंस पर चैप्टर शामिल हो जाए, तो तुम्हारी मालूमात के लिए हम ये सब लिख रहे हैं, ये सब बता रहे हैं। तो ये मतलब भी है इसमें। प्लस पूरे नाविल में एक उसलूब है, जितने खतूत हैं, 235 सफे की किताब है ये, इसमें हमने कोशिश की है कि उसलूब एक हो। मेरे लिखने का अंदाज अलग होता है, जैसा कि आप जानते हैं, बच्चों के लिए मैं लिखता रहा हूं, खवातीन के लिए लिखता रहा हूं, अफसाने भी लिखता रहा हूं, तनकीद भी लिखता रहा हूं, शायरी भी करता रहा हूं, अब मेरी जबान अलग होती है। लेकिन इस नावल में एक जुबान मैंने इस्तेमाल की है ताकि पढ़ने वाले को कहीं पर उलझन ना हो और कहीं पर ये ना लगे कि और इसकी पसीराई हो। शुक्रिया।